कितना अच्छा नज़ारा दिख रहा है। दुनिया का सबसे बेहतरीन नज़ारा पेड़ पौधा लोग का। और ये देखिए आसमान एकदम नीला रंगीन हो चुका है। आज धूप की संभावना बहुत ज़्यादा है, आज बारिश नहीं हो सकती है। ये देखिए हमारे यहाँ के सबके घर, ये हमारा महान बजरंग बली का झंडा जो ऊंची में लहरा रहा है, वाटर झंडा। ये देखिए, ये देखिए, ये सारा ये पेड़ पौधा, ये रंगीन मौसम हमारे लिए बहुत अच्छा साबित होता है, जो हमें हमेशा ये चीज़ याद रहता है। और ये देखिए सबके घर, वो देखिए बड़ा सा टावर, वो देखिए सबसे बड़ा टावर यहाँ का, वर्ल्ड बेस्ट टावर।